सबसे ज्यादा लोग सर्दी और खांसी की परेशानी से जूझते रहते हैं, जिसकी वजह से उन्हें जाने कितनी दवाइयाँ खानी पड़ती हैं। लेकिन अगर आप अपनी रोज की चाय में ये 4 चीजें डालें तो इस परेशानी को आसानी से दूर किया जा सकता है। सबसे पहले बात करते हैं अदरक की। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो शरीर के वायु मार्ग को साफ रखने में काफी मदद करते हैं। साथ ही इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी भी होती है जो इन्फेक्शन से लड़ने में काफी मदद करती है। अदरक गले में परेशानी, दर्द के साथ ही कफ की समस्या को भी दूर करने में सहायक होती है। काली मिर्च। काली मिर्च में भी एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है। इसके साथ ही इसमें विटामिन सी भी होता है। इन गुणों से इम्यूनिटी को बूस्ट मिलता है और शरीर से सर्दी और खांसी की समस्या दूर हो जाती है। ध्यान रहे कि चाय में काली मिर्च डालने से पहले उसे क्रश जरूर कर लें। लौंग। लौंग में फिनोल कंपाउंड होते हैं जो इन्फेक्शन से लड़ने के साथ ही शरीर में प्रवेश करने वाले सर्दी व खांसी के बैक्टीरिया को भी खत्म करने में काफी मदद करता है। लौंग में मौजूद तेलीय गुण गले में जमने वाले कफ को साफ करने में सहायक साबित होते हैं। इतना ही नहीं, लौंग टॉक्सिन्स को भी शरीर से फ्लश आउट कर इम्यूनिटी को बूस्ट करती है। तुलसी। तुलसी का उपयोग आयुर्वेद में हजारों वर्षों से होता आ रहा है। शरीर को बैक्टीरिया इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करने में तुलसी काफी मदद करती है। इसमें मौजूद औषधीय गुण शरीर की इम्यूनिटी को भी बढ़ाते हैं, जिससे सर्दी और खांसी को दूर रखने में मदद मिलती है। इससे शरीर के एयर पैकेज को क्लीन रखने में भी काफी मदद मिलती है, जिससे कि कफ नहीं जम पाता। तो आज से ही अपनी चाय में ये 5 चीजें जरूर शामिल कीजिए।